तो दोस्तों अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो ऐसी कोई भी वीडियो बनाते हैं जहां आपको ज़रूरत पड़ती है अलग-अलग साउंड इफ़ेक्ट की। लेकिन दोस्तों बहुत सारी ऐसी वेबसाइट हैं जो ये दावा करती हैं कि आप वहां से अलग-अलग साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करके अपनी यूट्यूब वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप उन वेबसाइट से डाउनलोड करके अपनी यूट्यूब वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करते हैं तो दोस्तों आपको कॉपीराइट क्लेम मिल जाता है। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने जा रहा हूँ जहाँ से आप साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपनी यूट्यूब वीडियो में यूज़ कर सकते हैं, आपको कभी भी कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। दोस्तों उस वेबसाइट में सबसे अच्छी बात यह है कि दोस्तों उस वेबसाइट में आपको साइन अप करना ही नहीं है और ना ही कोई क्रेडिट देना है। तो दोस्तों वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, क्योंकि दोस्तों ये मैं आपको ट्यूटोरियल के माध्यम से समझाने वाला हूँ कि दोस्तों आपको इस वेबसाइट में कैसे विजिट करना है, उसके बाद में दोस्तों आपको वहां से साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके अपनी यूट्यूब वीडियोस में कैसे यूज करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ आपको ट्यूटोरियल के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जब मैं आपको बताऊंगा तो दोस्तों मैं वहाँ कुछ साउंड इफेक्ट प्ले करके दिखाऊंगा। उन साउंड इफेक्ट को सुनने के बाद तो दोस्तों अगर आपको हंसी आती है तो दोस्तों आप बहुत अच्छे से हंस लीजिएगा, हंसने में कोई भी कसर ना छोड़िएगा। क्योंकि दोस्तों जब मैंने वो साउंड इफेक्ट सुने तो दोस्तों मुझे बहुत ज्यादा हंसी आई थी, इसलिए दोस्तों हंसने में कोई भी कसर ना छोड़े, बहुत अच्छे से हंस लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को बहुत ज़्यादा एंजॉय करके देखिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं ट्यूटोरियल की तरफ। तो दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ स्टॉक वीडियो, स्टॉक म्यूजिक, साउंड इफेक्ट, वीडियो टेम्पलेट्स का ऑप्शन है। लेकिन दोस्तों आज हम केवल साउंड इफेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपको अपनी यूट्यूब वीडियो के लिए कॉपीराइट फ्री वीडियोस, कॉपीराइट फ्री म्यूजिक की ज़रूरत पड़ती है तो दोस्तों दोनों वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उन वीडियो को देखकर उसके बारे में भी अच्छे से समझ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम साउंड इफेक्ट पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ कितनी सारी म्यूज़िक आ चुकी है। तो दोस्तों पहले हम इनको प्ले करके देख लेते हैं, उसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे कि आपको इसको कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ काफ़ी अलग अलग टाइप के काफ़ी फ़नी फ़नी यहाँ साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। दोस्तों इन साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड करके अपनी यूट्यूब वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं, आपको कभी भी कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको इसमें से कोई भी साउंड इफेक्ट पसंद नहीं आता है तो दोस्तों आपको सर्च बार में सर्च करना है, मतलब कि दोस्तों जैसा भी आपका चैनल, मान लिया आपका कॉमेडी का चैनल है तो दोस्तों आपको यहाँ फ़नी सर्च कर देना है। तो दोस्तों आप जैसे ही सर्च करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। तो दोस्तों अब मैं पहले इसको प्ले करके दिखा देता हूँ, उसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे कि आपको इसको डाउनलोड कैसे करना है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ कितने अच्छे अच्छे साउंड इफेक्ट हैं। दोस्तों इन साउंड इफेक्ट को आपको अगर डाउनलोड करना है तो दोस्तों आपको जो भी पसंद आता हो उसके नीचे डाउनलोड बटन है, आप यहाँ क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कभी भी कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा अगर आप इसको अपनी यूट्यूब वीडियो में यूज़ करते हैं तो दोस्तों आपने देख ही लिया है कितने फनी आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। इन साउंड इफेक्ट को यूज करके आप अपनी यूट्यूब वीडियो को और अच्छी कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कर दीजिए। अगर चैनल में पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपसे फिर किसी एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।